अगर आप भी इतनी ऊंचाई से छलांग लगाने की सोच रहे तो ऐसा कभी भी मत करना। अब जाइए, आज आइए जानते हैं इससे होता क्या है। अगर आप इतनी ऊंचाई से जो है पानी में छलांग लगाएंगे तो कुछ आप इस तरीके से गिरेंगे, और गिरते ही जो है आपकी बैकबोन पर जो है पानी का प्रेशर आएगा, और कुछ इस तरीके से जो है आपकी बैकबोन टूट जाएगी, जिस जैसे आपको दिख रही है। और यहाँ पर क्रैक होने के बाद में जो आपको बहुत ज़्यादा पेन होने लगेगा। तो आगे से जब भी आप पानी में छलांग लगाए तो इस तरीके का बिल्कुल ध्यान ही रखें।